Welcome to SaHuBaBuLifeStyle another new vlog। तो आपण माने जानिथिबे 2 जून 2023 एही दिनटा थिला ओडिशावासींक पई गोटे कालरात्रि। तार कारण आपण माने जानिथिबे भल भाबरे, कारण किछि लोकंक अवहेला जोगु बालेश्वर ट्रेन एक्सीडेंट रे शह परिवार जीवन चलीगला एवं एबे मध्य हजार रु अधिक लोक तांको जीवन मरण सहित लड़ाई कर। आपण माने भी जानिथिबे जे सरकार जहाँ न करि परिबो हमर जनसाधारण माने ताठू अधिक किछि करि परिबे। तो आपण माने आपणको परिवार जिते मात्रा रे सहाय्य करि पारछंती, जे मृत व्यक्ति तांको परिवार को एवं जे आहत होइछंती तांको एवं तांको परिवार को बहु मात्रा रे सहाय्य करंतु, जहा द्वारा ए महाविपद ओडिशा रु टल जाऊ। आपण माने जानिथिबे घटनाटा हला 2 जून रे। आज जो ब्लॉगटा रेकॉर्ड होची एटा 4 जून रे। ये 2 दिन माने एते एमती लागिला न्यूज देखी कि बार बार से घटना माने कि आत्मा कांदी गला। जदि हमको न्यूज माध्यम रे देखी कि एते कष्ट लागुची, भावंतु जो मान को परिवार से दुर्घटना रे जीवन हार देथिबे केते कष्ट लागुथबो तांको परिवार को। तो आमे तो तांको पई किछि करि पारबानी। तो अति कम रे भगवान को पाखरे तांको आत्मार शांति पाई टिके प्रार्थना तो करि परिबा, एवं जहार जेमिति पॉसिबल होउची से सहाय्य करंतु। निहाती होय किछि टंका दे करंतु, नहले तो रक्तदान करी करंतु, नहले जाइक भी मेडिकल को कार कोन दरकार होची सहाय्य करंतु, एवं जो माने आहत होइछंती तांकर जीवन बंची पारे बहु मात्रा रे सहाय्य करंतु। आ किछि भल लागुनी तो चलंतु तौर को जीवा एवं घरे कौन होची देखिबा। होची आमो किचन एवं एठी बहु आमर पखाल भात पाई शाग रोषेई करछि। सजना शाग नलो कि शाग नालो बोइताळु पत्र सारू पत्र ए कि आटुरिया शाग कंटा शाग सब मिसिछि। शाग पखाल भात संग खिया हो। ये देखो जामुकोली रखाई, लंका गुंड सहित लुण पकई खाइले पूरा मस्त लगे। लंका गुंड देनी से देले भल लगे कौच खाईदेला संगे संग। देखु गाइस, ये हूँ देसी पखाल भात एवं ये हूँ आलू चकटा, प्याज प्याज पड़ी लंका फंका मिक्सचर फिक्सचर पड़ी रेडी हो जाए। आ ये हूँ से भाजा होता शाग, आलू पटल तरकारी एवं देसी आंब। तो आज खाइबार या सब हो। तो चलतु खाई सारिक वीडियो कंटिन्यू कर। देखु घर विदा हबार समय आसीगला, कारण घर सब पलाजा पलाजा कहते तो रही घरे। तो से लगेज पैक कराव। तो यहाँ लगेज काढ़ी बाहर कर धूली धूला होता तो पोछी पोछा दे। तो ये सब ड्रेस पत्र पैक कराव एवं कुआडे गोटे पलैबा। माने ड्रेस सब काढ़ा टाइम रे गोटे पुराना स्मृति देखाईगला। तो आपण मानक से देखा जोटा केवे भूली हेनी। देखु यटा को देखला पर समस्त मन पड़ जा से कॉलेज रो शेष दिन कथा, केमती मजा मस्ती करते, केते सुंदर लाइफ थिला। से खुशी नहीं कि से मजा मस्ती नहीं कि से फ्रेंडशिप नहीं, समस्ते अलग अलग। देखो भल जिनसा लिखाई, सब्सक्राइब टू SaHuBaBuLifeStyle। तो फ्रंट साइड देखीद कौन सब गाड़ी।
ସେଇଟା ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ SaHuBaBuLifeStyle ମାନସ ପୁରା 7ଟା ଯାକ କରାଇଛି। ଏଇସବୁ ଥିଲା ପୁରୁଣା ସ୍ମୃତି ଯେଉଁଟାକୁ କେବେ ଭୁଲି ହେବନି। ड्रेस सब पैक कर सारिक वीडियो कंटिन्यू करछि कारण सब पड़ी सेमती तो पैक कर सारी तापर वीडियो कंटिन्यू करछि। गाइस लगेज देखा थे पूरा रेडी तो 2-3 दिन भीतर घर पलैबा कौन कर लाइफ बनवार अच्छी कैरियर बनवार अच्छी तो घर रही सब दिन हेनी। शेष में मुझे कहवाई चाहूँगी जे आहत और मृत व्यक्ति परिवार को जी जी पार्टी साहाय्य निहाती करंतु।